राधे राधे दोस्तों। आज छुट्टी थी दोस्तों, सोचा थोड़ा आराम करेंगे। सुबह देर से उठेंगे, फिर चाय के साथ प्यार करेंगे। पर किस्मत को कुछ और मंजूर था। बाइक बोली आज दीपावली है, मुझे भी ठीक करवा दे। इसलिए दोस्तों हमने बाइक निकाली और लेकर चल दिए। बाइक को लेकर हम अड्डे पर मिस्त्री के पास पहुंच गए। बाइक सुधरवा कर दोस्तों हमने बाइक की बहाली, बाइक चलाई। मन में बड़ा सुकून था। काफी दिनों के बाद बाइक का चलाकर एंजॉय लिया दोस्तों। मन खुश था, इसलिए सड़क पर बाइक दौड़ रही थी। हमने दोनों ने बैठकर बाइक की खूब बहाली। मन में सुकून था दोस्तों। हवा चल रही थी, मूड बड़ा फ्रेश था। बाइक का आनंद लेते हुए हम सरदना अड्डे पर पहुंच गए। लोग हमको देख रहे थे, बाइक हमारी उड़ रही थी। बाइक को लेकर दोस्तों हम घर के ओर रवाना हुए। घर आकर दोस्तों बच्चे हमको देखकर हंसने लगे। खुश हो रहे थे बच्चे कि यूट्यूबर बाइक चला रहा है।